नमस्कार सांग मैंने आज फास्ट टाइम पे बनई भेजिटेबल वाला यखनी पुलाव जोटा कि बहुत टेस्टी होता। पुओ भी खाई कहला मामा पूरा परफेक्ट बनी। प्रथम कौन कली 2 कप बिरयानी राइस को अध घंटे पूर्वर भिजेकी रखीदेली। एपटे सब मसला मसली आउ भेजिटेबल्स काटिकी रेडी करदेली। जहाँ भी भेजिटेबल्स आपण पाखे थी नहीं पारे। तापर अदा रसुण कंचा लंका धनिया पत्र पुदीना पत्र को छेचिकी नहीं गली। 2टी मीडियम साइज्र पियाज भी नहीं स्लाइस स्लाइस कर काटिकी रखीदेली। तापर एपटे कड़े बसैक टी पनीर नहीं ताकू भी हल्का टी भाजी नेली आउ टी सोया बड़ी नहीं ताकू टी भी लुण हल्दी पकईक हल्का भाजिक ताकू गोटे पात्र को बाहर करनेली। तापर बसईदेली प्रेसर कुकर से देदेली गोटे चामच भाया बड़ चामच भाया रिफाइन ऑयल आउ टी बटर देदेली। जीरा तेजपत्र गोटा गरम मसला सब पकईदेली। तापर कंचा लंका 2टा आ पियाज जो स्लाइस कर रखी ताकू भी पकईदेली। पियाज हो गला तापर देदेली छेचिकी रखिथिबा मसला को। एपटे गोटे मसलार पेस्ट मु तैयारी करनी। 4 चामच दही रे लंका गुंड लुण हल्दी गुंड गरम मसला जीरा गुंड धनिया गुंड सब टे पकईकि ताको भल भाव मिक्स कर देती। एपटे पियाज और मसला भी बढ़िया से कषि हो जाता। तापर भेजिटेबल सब आड करी ताको टे कषिया छाड़देली। तापर दही गोटे कप भाया नहीं आउ 4 कप पानी नहीं जाइए ताको भी मिक्स करके साइड कर रखीदेली। एपटे भेजिटेबल्स आउ पनीर सोयाबड़ी सब आड करदेली। तापर दही रे जो मिश्रणटा तैयारी करथिली ताकू देदेली। ताकू देकर 2 ରୁ 3 मिनिट ये भाया टे गोले गलैक कषि नेली। तापर बिरयानी चाउल को धोई धाई ताकू ता देहरे देदेली भलसे मिक्स करनेली। देखो केते बढ़िया कलरफुल एबेठू भी देखा जाउची। तापर ता देहरे देदेली जो दहीर पानीटा तैयारी करथिली। जेहेतु यखनी पुलाव दहीर अमाउंट टे अधिक रहइबो आ फ्रेश दही नेबे जम्मा भी खट्टा लागबनी। तापर धनिया पुदीना पत्र टे देदेली गोटे चामच घी देदेली ताकू बढ़िया से मिक्स करी 2टी सीटी आसिया पर्यंत बसईदेली। 2टी सीटी आसीगला गैस फ्लेम को बंद करनेली। एपटे सालाड टी तैयार करदेली। तापर बिरयानी आमर भी ता भितर ठंडा हो जाता। बिरयानी कभर काढ़ीदेली केते बढ़िया आउ केते कलरफुल देखाऊँगी। सांग मैंने जदि मोर भिडटी आपण मानक भल लगी थाए ताहले मोर चैनल को टिके सब्सक्राइब करने आउ लाइक शेयर भी टिके करदेवे। तापर गरम गरम पुओ पे बाढ़ीदेली। बास्ना एते बढ़िया होता जे माने भोक सांग सांग लगिगला। आ माँ पुओ बाढ़ी बुढ़ी खावाई बसीगलु। आपण भी टिके घरे ट्राए करंतु देखिए बहुत बढ़िया लगे। पिना बेले बहुत भल पाइबे यहाँ को खावाई। रही जय जगन्नाथ।